हे गाइस, आप सबको फिर से वेलकम है मेरे चैनल पे। आज हम करने जा रहे हैं एक नया प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग। चलिए फिर करते हैं शुरू। ये है फ्लिपकार्ट से मंगवाया है मैंने। यह है बोAt का ब्लूटूथ हेडफोन हेडसेट। तो चलिए खोलते हैं। ऐसे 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 फिर ऐसे हो गया। बाद ये है बिल। मुझे ये पड़ा है 899 में। चलिए खोलते हैं इसको। is in the game boAt Sport rockerz 235 wireless Bluetooth headsets. Package contains in-ear earphones, USB charging cable, manual. यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन है। मैग्नेटिक ईयर टिप, हैंड्स फ्री कम्युनिकेशन इन विद माइक, sweat and water resistance, up to 8 hours of playback, integrated control with one-place voice assistant, weak wireless connectivity, Bluetooth version 5, 10 mm dynamic drivers, fast charging technology, call vibration alert, 20 minutes equal to 4 hours, fast charging। इसका प्राइस है इधर 2990। ये मुझे फ्लिपकार्ट से पड़ा है 899 में। ये ब्लू कलर में है, और भी कलर है, रेड है, ब्लैक है। चलिए इसको करते हैं अनबॉक्स। तो ये है बोAt का और क्या क्या प्रोडक्ट है, सब इसमें दिया हुआ है। ये सारा प्रोडक्ट है। ये वारंटी 1 year, manufacturer warranty. These products come with best in industry, boAt heads। चलिए इसमें देखते हैं क्या क्या दिया है। इसमें एक चार्जिंग केबल है, USB, माइक्रो USB केबल, माइक्रो USB, और
ईयरबड्स है कुछ 4 रबर नट्स एक्स्ट्रा दिया हुआ है इसके साथ। वो ये है हमारा मेन प्रोडक्ट। बहुत ही सुंदर है। सब कुछ दिया हुआ है इसके अंदर, आप यहाँ से पढ़ सकते हो। तो ये है हमारा मेन प्रोडक्ट। इधर ये प्लस माइनस, वॉल्यूम अप डाउन, प्ले पॉज बटन, और इधर चार्जिंग के लिए डीसी इन, ये है चार्जिंग के लिए। दैट्स इट। और क्या है इधर, बोट का लोगो लिखा हुआ है, बोट। क्वालिटी तो बहुत ही प्यारा है। इधर मैग्नेट है, देखिए आप, ये मैग्नेट है, ये देखिए मैग्नेट। बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी है, देख पा रहे हो आप लोग। इधर से एडजस्ट कर सकते हो, ये आप लोग एडजस्ट कर सकते हो, यहाँ से छोटा बड़ा कर सकते हैं आप लोग। दैट्स इट। बहुत ही प्यारा सा है, कलर तो बहुत सुंदर लग रहा है। बहुत ही प्यारा सा है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, करते हैं टाटा बाय बाय।